हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आर्यभट्ट ट्यूटर. दिस इज दृष्टि भरतिया. लेट अस वी स्टार्ट द एमसीक्यूज ऑफ एनसीईआरटी क्लास 11th बायोलॉजी. टॉपिक इन यूनिट फर्स्ट ऑफ लिविंग वर्ल्ड. सबसे पहले, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, प्लीज़ बेल आइकन प्रेस करें एंड शेयर करें और लाइक करें आफ्टर द वीडियो. नाउ दिस एमसीक्यूज आर वेरी बेनिफिशियल फॉर योर नीट यूजी 2020 एग्जामिनेशन और 2000 और नीट यूजी और अदर मेडिकल एग्जामिनेशन. नाउ टुडे वी स्टार्टेड द एमसीक्यूज. द फर्स्ट एमसीक्यूज टुडे इज ऑफ इनब्रीडिंग ऑर्गेनिज्म इज ऑप्शन ए a genus, b family, c order and d species. So answer is d species. Description: we know very well ki species jo hai according to the hierarchy. Agar hum hierarchy mein ascending order mein jaye, so species jo hai wo sabse smallest unit hai kiski hierarchy ki. To hame pata hona chahiye ki स्पीशीज लेवल पे जो वेरियस एक्टिविटी या वेरियस स्पीशीज लेवल पे हम जो है इनब्रीडिंग देख सकते हैं ऑर्गेनिजम्स के अंदर. सो आंसर इज डी. नेक्स्ट क्वेश्चन: द टैक्सोनॉमी बेस्ड ऑन डिटर्मिनेशन ऑफ जेनेटिक रिलेशनशिप इज ऑप्शन ए साइटोटैक्सोनॉमी, बी न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी, सी बायोकेमिकल टैक्सोनॉमी एंड डी एक्सपेरिमेंटल टैक्सोनॉमी. सो आंसर इज एक्सपेरिमेंटल टैक्सोनॉमी. डिस्क्रिप्शन: अकॉर्डिंग टू द कार्लस लिनियस द टैक्सोनॉमी और द ट्रायड्स रूल हैव टू द एनी रैंक ऑफ द टैक्सोन और टैक्सोनॉमी वी हैव डील और जेनेटिक रिलेशनशिप according to the cytotaxonomy or cytoplasm, numerical taxonomy according to the number system or the biochemical taxonomy according to the biochemical or biotactic movement. So answer is D, experimental taxonomy. Now question number 3: the branch connected with nomenclature, identification and classification is option A ecology, B taxonomy, C morphology and D physiology. So answer is B taxonomy. Write on description: according to the Carlos Linnaeus or according to the binomial nomenclature, the taxonomy deals with in the a particular organism or the species have first is identification, second is nomenclature and then classified as in classification. So the animal have the three category I N C, identification, nomenclature and then classification. So answer is B. Now question number 4: sequence of taxonomy categories is A class, phylum, tribe, order, family, genus, species. B division, class, family, tribe, order, genus, species. C division, class, order, family, tribe, genus, species. D phylum, order, class, tribe, family, genus, species. So answer is C division, class, order, family, tribe, genus, species. Write on description: according to the taxonomic category or the hierarchy, we classified in the ascending order like kingdom, phylum, class, order, family, tribe, genus, species or subspecies. But in case of the animal, after that the kingdom we use the phylum, but in plant we use the division. So most of the people, in case of the plant, we use the
over the phylum is division, and in case of the animal, over the division is phylum. So answer is C, in ascending order of the hierarchy. Now question number 5. The third name in trinomial nomenclature is: options A, species; B, subgenus; C, subspecies; and D, ecotype. So answer is C, subspecies. Write on description. पहले हमने देखा कि जब हमने binomial nomenclature के केस में देखा, this is discovered by the Carlos Linnaeus, the binomial nomenclature in which the prefix we use the genus, or the suffix we use the specific epithet or species. But in case of the trinomial nomenclature, first is we use the genus, second is specific epithet or species, and third one is subspecies. So answer is C, subspecies, in the nomenclature of the kingdom or nomenclature of the species. जब हम किसी भी species का nomenclature करेंगे तो trinomial के according genus, subspecific epithet और हम सब species हम use कर सकते हैं. Next question, question number 6. We take a proposed options: A, 2-kingdom classification; B, 5-kingdom classification; C, 4-kingdom classification; and D, 3-kingdom classification. So answer is 5-kingdom classification B. On description, according to the R. H. Whittaker, in 1969 he proposed a 5-kingdom classification. First is Monera, second Protista, third Fungi, fourth Plantae, and fifth Animalia. This classification are included or based on, important है, बहुत ज़्यादा important है, हमें याद रखना चाहिए, याद होना चाहिए कि आर एच विकेटर ने जो 5-kingdom classification दिया था वो किस characteristic बेस पे था. तो हमें याद रखना है कि क्या क्या characteristics थे. फर्स्ट होना चाहिए सेल स्ट्रक्चर, सेकेंड था थैलस ऑर्गेनाइजेशन, थर्ड था मोड ऑफ न्यूट्रिशन, एंड फिफ्थ था रिप्रोडक्शन, एंड सिक्स्थ था फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप. बट एक चार्ट दिया है एनसीईआरटी में कैरेक्टरिस्टिक ऑफ 5-kingdom क्लासिफिकेशन, उसके अंदर कैरेक्टर्स दिए हैं जैसे सेल टाइप, सेल वॉल, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन और मोड ऑफ न्यूट्रिशन. तो दिस इज सिमिलर टू दी वी हैड कैरेक्टर्स टू लर्न अबाउट देम. तो हमने उस टाइम पे जो कैरेक्टर्स हमने लर्न करे हैं जैसे कि थैलस ऑर्गेनाइजेशन, सेल स्ट्रक्चर, मोड ऑफ न्यूट्रिशन, रिप्रोडक्शन और फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, तो ये सारी चीजें जो है कैरेक्टर, ये अकॉर्डिंग टू दी आर एच विटेकर हम फॉलो करते हैं इन दी 5-kingdom क्लासिफिकेशन. नाउ लेट अस वी डिस्कस द क्वेश्चन नंबर 7. सो क्वेश्चन नंबर 7 इज, इन विटेकर क्लासिफिकेशन नॉन न्यूक्लिएटेड यूनिसेल्युलर organisms or prokaryotes are included under: option A, Plantae; B, Monera; C, Protista; and D, Animalia. So answer is B, Monera. Description on Monera is bacteria. Bacteria जो है वो सोल member है किंग मोनेरा किंगडम के. इसमें मोस्ट ऑफ जो बैक्टीरिया है और माइक्रो ऑर्गेनिज्म है ये अबंडेंट नेचर के हैं. ये हंड्रेड्स ऑफ बैक्टीरिया को रिप्रेजेंट करते हैं इन द हैंडफुल ऑफ सॉइल. सो वी नो कि टू टाइप्स के और टू कैटेगरी में रखे हैं, टू क्लासेस में रखे हैं बैक्टीरिया को. तो फर्स्ट है आर्किबैक्टीरिया और सेकेंड है ईयू बैक्टीरिया. आर्किबैक्टीरिया इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग होते हैं, जैसे हेलोफिल्स हो सकते हैं, मिथेनोजेंस हो सकते हैं, थर्मोएसिडोफिल हो सकते हैं. बट यू बैक्टीरिया जो हैं वो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया मोस्ट ऑफ होते हैं, लाइक फिलामेंटस होते हैं जैसे बीजीए, ब्लू ग्रीन एल्गे. सो वी कॉल द नोस्टॉक. अब उसके अंदर
एक हेटरोसिस्ट होता है जो नाइट्रोजन फिक्सिंग करता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करता है, और म्यूसिलेजिनिया शीट भी कवरिंग करती है उसे. सो आंसर इज बी, मोनेरा. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8. इन विटेकर फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन यूकेरियोट्स आर असाइन टू. ऑप्शन ए ऑल द फाइव किंगडम, बी ओनली फोर किंगडम, सी ओनली थ्री किंगडम एंड डी ओनली टू किंगडम. सो आंसर इज ओनली फोर किंगडम. डिस्क्रिप्शन, वी नो दैट कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अंदर यूकेरियोट्स कितने होते हैं. हमें पता है फाइव किंगडम की में कौन कौन से जो किंगडम है वो है. फर्स्ट है मोनेरा, ऑब्वियसली प्रोकैरियोटिक है. सेकेंड है प्रोटिस्टा, अगेन यूकेरियोट. फंगी यूकेरियोट, प्लांट है यूकेरियोट एंड एनिमल है यूकेरियोट. सो ओनली हमें वन प्रोकैरियोट मिला, विच वन इज मोनेरा. लेकिन यूनिसेल्युलर यूकेरियोट है प्रोटिस्टा, बाकी ऑल ऑफ देम फंजाई प्लांट एंड एनिमल आर मल्टीसेल्युलर यूकेरियोट्स. सो आंसर इज फोर किंगडम क्लासिफिकेशन, या ओनली फोर किंगडम. नेक्स्ट क्वेश्चन, द मेयर्स बायोलॉजिकल कंसेप्ट ऑफ स्पीशीज इज मेनली बेस्ड ऑन. ऑप्शन ए मॉर्फोलॉजिकल ट्रेट्स, बी रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन, सी मोड ऑफ रिप्रोडक्शन एंड डी मॉर्फोलॉजी एंड रिप्रोडक्शन. सो आंसर इज डी मॉर्फोलॉजी एंड रिप्रोडक्शन. डिस्क्रिप्शन ऑन द अर्न्स्ट मेयर और मेयर्स क्लासिफिकेशन ऑल्सो कॉल्ड द ट्रिपल क्राउन ऑफ बायोलॉजी. और दूसरा नाम, तीसरा नाम है इनका डार्विन ऑफ 20th century. सो दोनों ही नाम इन्हीं के हैं. इनके कहने का मतलब ये था कि जो कंसेप्ट ऑफ स्पीशीज वो क्या है. ऑब्वियसली अगर प्लांट के अंदर हम देखेंगे तो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर हमें बहुत सारे दिख जाएंगे, और अगर एनिमल के अंदर देखेंगे हम तो रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर हमें मोस्ट ऑफ देखने को मिलेंगे. सो आंसर इज डी. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10. टू मॉर्फोलॉजिकल सिमिलर पॉपुलेशन आर इंटर स्टेराइल, दे बिलोंग्स टू. ऑप्शन ए वन स्पीशीज, बी टू बायो स्पीशीज, सी टू सिबलिंग स्पीशीज, डी नन ऑफ द अबव. सो आंसर इज टू सिबलिंग स्पीशीज, सी. डिस्क्रिप्शन, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन मॉर्फोलॉजिकल सिमिलर, हमें पता है दो हम कैरेक्टर देखते हैं, एक तो मॉर्फोलॉजिकल सिमिलर और एक हम देखते हैं रिप्रोडक्टिव सिमिलर. अब मॉर्फोलॉजिकल सिमिलर आई थिंक सो कि जो एक्सटर्नल फीचर्स जो हैं वो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर है, तो एक्सटर्नल फीचर्स हमें मोस्ट ऑफ कहाँ मिलेंगे, सिबलिंग स्पीशीज के अंदर. लाइक वो ब्रदर ब्रदर हो सकते हैं, ब्रदर सिस्टर हो सकते हैं, सिस्टर सिस्टर हो सकती हैं. सो हमें सिबलिंग कैरेक्टर के अंदर मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर जो है, या मॉर्फोलॉजिकल सिमिलर पॉपुलेशन हमें इजीली विजुअलाइज हो सकती है. सो आंसर इज सी. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11. डिस्टिंक्शन ऑफ प्रोकैरियोट्स एंड यूकैरियोट्स इज मेनली बेस्ड ऑन. ऑप्शन ए न्यूक्लियस ओनली, बी सेल ऑर्गेनेल ओनली, सी क्रोमोसोम्स ओनली एंड डी ऑल ऑफ द अबव. सो आंसर इज डी ऑल ऑफ द अबव. नाउ डिस्क्रिप्शन, प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स को हम कैसे डिफरेंस कर सकते हैं, या डिफरेंट देख सकते हैं, या डिफरेंस निकाल सकते हैं. वी नो दैट कि हमारे पास एक क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम के अंदर डीएनए है, डीएनए के अंदर न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम के अंदर सेल ऑर्गेनेल है, और सेल ऑर्गेनेल में जेनेटिक मटेरियल हमें मिल जाएगा, या क्रोमोसोम में जो है जेनेटिक मटेरियल है वो इन द फॉर्म ऑफ द सेंट्रियोल हमें मिल जाएगा. बट ये सारे कैरेक्टर यूकेरियोट्स के हैं. बट इन केस ऑफ द प्रोकैरियोट्स ना उसके अंदर हम बोल सकते हैं क्रोमोसोम है, ना उसके अंदर जेनेटिक मटेरियल है, ना हमारे पास सेल ऑर्गेनेल है, और ना न्यूक्लियस है. सो जो मेन पॉइंट्स हो गए वो तीनों जो है वेरी करेंगे, यूकेरियोट्स में अवेलेबल होते हैं और प्रोकैरियोट्स में एब्सेंट होते हैं.
So answer is D, all of the above, in only eukaryotes but absent in prokaryotes. So answer is D. Next question, question number 12. On the basis of nucleus, virus should be placed under option A, prokaryotes, B, eukaryotes, C, both A and B, and D, none of the above. So answer is none of the above. Write down description. On the basis of nucleus, हम वायरस को कैसे placed कर सकते हैं? We know that virus have only the connecting link in between the living and non-living. But nucleus only in the living, not in non-living. Means nucleus की presence जो होती है वो living के अंदर हमें available है, but non-living के अंदर नहीं है. But उसमें भी कोई हमारे पास exceptionally जैसे monera. इन इसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है बिकॉज दे हैव अ मेसोसोम. सो वी हैव सम डिफरेंट, हम बोल सकते हैं कि यूकेरियोट्स में मैक्सिमम हमें मिलेगा बट प्रोकेरियोट्स के अंदर हमें न्यूक्लियस नहीं मिलता है. और वायरस के केस में वायरस के फॉर्म्स होते हैं प्रियॉन्स या वायरॉइड्स, बट उसमें हमें न्यूक्लियस अवेलेबल नहीं होता है, ना न्यूक्लियोलस अवेलेबल होता है. सो आंसर इज नन. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13. इन विटेकर किंगडम और फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, यूनिसेल्यूलर यूकेरियोट्स प्राइमरली एक्वेटिक एंड हैविंग वेरियस सेल ऑर्गेनेल कॉन्स्टिट्यूट. सो ऑप्शन ए मोनेरा, बी प्रोटिस्टा, सी एनिमलिया एंड डी प्लांटे. सो आंसर इज बी प्रोटिस्टा. डिस्क्रिप्शन ऑन, we know that the protista is single cell eukaryotes. Protista single cell eukaryotes hai, but we defined in the other placed or act as a plant, and we also called as aquatic like chrysophytes, dinoflagellates, euglenoids, slime molds and the protozoans. These all are under protista. So we know the membrane bound organelle. The characteristic feature of the protista is membrane bound organelle, nucleus is well defined. So हमें easily इसके अंदर ये सारी चीजें visualize हो जाएगी. So answer is B, protista. Next question, floral features are commonly used for identification of angiosperms because option A, reproductive parts are more conservative, B, flowers can be safely preserved, C, flowers are nice to work with, D, flowers have various colors and scents. So answer is A, reproductive parts are more conservative. Description on, we know that according to the evolution, first of all thallophytes are there, उसके बाद आए ब्रायोफाइट्स, फिर टेरिडोफाइट्स, फिर जिम्नोस्पर्म. दे हैव अ नेकेड ओव्यूल. जिम्नोस्पर्म आए उसमें नेकेड ओव्यूल, बट एडवांस फीचर्स हमें मैक्सिमम किस में मिले? एंजियोस्पर्म में. उसमें ओव्यूल जो था वो वेल डेवलप्ड था विथ दी इनवेलप, एंड फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप हमें बहुत ईजिली मिली. इन्फ्लोरेसेंस में वेरिएशन बहुत ज़्यादा मिले और स्पीशीज वेरियंट भी हमें बहुत ज़्यादा मिला. सो वी नो कि रिप्रोडक्टिव पार्ट्स तो हमें एडवांस मिले ही मिले, साथ ही साथ हमें मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर भी बहुत एडवांस मिले. सो दैट्स वाई द आंसर इज ए, रिप्रोडक्टिव पार्ट्स एंड मोर कंजर्वेटिव आर मोर कंजर्वेटिव. सो टुडे वी हैव क्लोज दिस सेशन और एंड दिस सेशन. मुझे उम्मीद होगी कि आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, और अगर आपको इससे रिलेटेड या इसके बाद अदर टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ आप मुझे मेरे व्हाट्सएप ग्रुप नंबर पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, टॉपिक का नाम दे सकते हैं, जिससे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में उस टॉपिक से रिलेटेड और अच्छे डिस्क्रिप्शंस और अच्छे आंसर्स और शॉर्ट ट्रिक्स मैं आपको गिव अप कर सकूं. एंड नेक्स्ट वन इज, अगर अभी तक आपने मेरा वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया होता, आफ्टर दैट ऑफ द वीडियो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन दबाना मत भूलना, जिससे मैं आपको बहुत अच्छे इन्फॉर्मेशन और ट्रिक्स आप तक पहुंचा सकूं.
and please share my video, like my video, and please, because today's target is 40 like, 40 subscribe and 40 shares. So please subscribe my channel, like my channel, and because today's target is 40 like, 40 subscribe and 40 shares. So please subscribe my channel, like my channel, and share my channel. So today is completed the part second of the living organism of NCERT class 12th biology. So next video mein hum phir milenge ek naye video ke sath, ek naye MCQs topic ke sath, aur ho saka to living organism ka third topic lenge, third part lenge. So please subscribe this channel for the third video or for the more videos. Thank you so much watching with us. Jai Hind, Jai Bharat.